रात में इस वाले मोबाइल में डिस्प्ले लगा कर गए थे। अभी क्या करेंगे, इस मोबाइल का भाई रबड़ हटाएंगे। रबड़ हटाने के बाद इसमें अभी लगा देते हैं टेम्पर ग्लास। अगर टेम्पर ग्लास लगाने के बाद बबल बन जाता है तो ऐसे ऐसे हाथ से दाब कर बबल को हटा। अब भाई मोबाइल का लगाएंगे बैक ढक्कन। अरे भाई इसका कैमरा वाला लेंस वाला कहाँ गया? अब भाई मुझे लेंस खोजना पड़ेगा, कहाँ रख दिया हूँ मैं। पहले देखते हैं इस वाले दराज में, इसमें तो नहीं है। रोम रोम भाइयों, उस वाले मेरे में तो नहीं मिला, मुझे लगता है काउंटर के नीचे हो सकता है, इसलिए मैं एक नीचे एक ईंटा लगा दिया हूँ। झाड़ू मारकर नीचे से बाहर निकालते हैं, अगर बाई चांस इसमें होगा तो भाई मेरे मिल सकता है। पर भाई ऐसा नहीं हुआ, कबाड़ा निकला काउंटर के अंदर से बहुत सारा, आप लोग देख लो। पर भाई वो कैमरा लेंस अभी तक नहीं मिला है। पर भाई एक चीज तो मिलेगा, ये टेप मेरा खो रखा था बहुत दिन से, पर ये टेप मुझे मिल गया। अरे भाई नहीं होता है, जो चीज खोज रहा वो चीज नहीं मिला, जो चीज मैं नहीं खोज रहा भाई मेरे वो चीज मिल गया। जो ये मैं ईटा उठा के लाया था वो ईटा मेरा खाता हूँ, अगर ईटा वाला देख लेगा तो कहेगा मेरा ईटा उठा के यहाँ से कौन लेगा, वो अलग हल्ला करेगा। यार मैं क्या करूँ, अगर कैमरा लेंस नहीं मिल रहा उसका टेंशन मेरे मुड़ी पर अलग हो गया है। रोम रोम भाइयों।